तो पेटी रेडी हो गलान आ पेटी भितर नेमु आम कॉकटेल आ कॉकटेल गोटे साइड रो गोड नाइन तो से आम इताकि नेमा दाँगर नहीं तापर केन्ता रखमा सेटा भी आपण देखामी आर पाखे बजिस भी अच्छे लबाड़ भी अच्छन आर आम फिच अछन जाके दरकार मत कहब मुई दिले देमी आई साइड रे बिले भी अच्छे मूषा भी अच्छे बहुत प्रकार जिनिस अच्छे जो जहाँ किसी दरकार है तो मत कहे मुझे दादा नंबरटा देदेमी आपण मानू तो इताके नहीं करी आम घर के जीमु दादा गुड़ कर भरबे इताकि You can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said. तो फाइनाली आम कॉकटेल नहीं कर जाऊँ आईटा मोर काका यार देख तो बाबू धरीचे पेटी थी अच्छे आगे आम नहीं कर जीमु घर के आउ घरे छाड़ू आम बजिस पेर सेटअप रे गाड़ी मोर थुआई आनु जीमा घर के भितर अच्छे चलो घरे ही देखा तो फाइनाली मैं घर के पलि आसली आन को छाड़मा ये भितर आर हिसाब मोठिया भी लगी बड़ बड़टा आ गोटे कर गोड़ तो नी न तो देखूँ से केन्ता रोचे तार लगे किसी गोटे सुविधाटे करमा तो ऐसे इन को इन रिलीज करमा जोहार जय मां समली वेलकम कर रबिन पेट लव चैनल के आ वीडियो के स्टार्ट करबार आगु चैनल के जी सब्सक्राइब नहीं करी तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो ऐसे आम जेनटा आनीचु से ऐसे रिलीज करमा आ गोटे कर गोड़ तो नी न तार लगे सुविधा करमा चलुन इन को ऐसे रिलीज करमा आ बजिस संगे इन को छाड़ले किसी एंता असुविधा नहीं हुए फिर भी देखूँ केन्ता रोचन माने जे देखी पारे आप मैंने सिंगल केज रे थिले तो इन हालत टे खराब अच्छे माने इन उड़ी उड़ा कर फ्री रही इन हालत भी ठीक ठाक हो छड़मा पेटी भितर काढ़ी सारापर इमाने सेटअप्र चारिआडे पूरा उड़ीदे आ उड़ला जितकी बजिस पेर आमर अच्छन सब डरीगले सब जाकर उपरे लटकी जाइछन आ मैंने तले बसीजन पड़ी पुड़ा कर आम हालत बहुत खराब अच्छे इन ठीक ठाक आम खाना पीना देमा इन ठीक से रखमा इन आउ भिडियो के जे नुआ देखुच चैनल के जे नुआ भी विजिट करुच तो प्लीज सब्सक्राइब करदे पाखे थी बेल आइकन के ऑल रे प्रेस करदेव तो मो नुआ नुआ वीडियो अपलोड हेल्ले आपन नोटिफिकेशन जीवा देखी पार्थ आपण मैंने सब बजिस पेर मैंने डरी जाइछन ई दुहे को देखिक दुहे कर हालत बहुत खराब अच्छे आम मान को ठीक ठाक ट्रिटमेंट देमा इमाने इन बहुत जल्दी भल हो देखी पार्थ आपण मैंने हेन जेन थे हेतकी फैसिलिटी नहीं थे आउ इन मान को आम भल से रखमा इमाने ई साइड आराम से रहीजे कहीं ताकर साइज रो मोठिया माने भी लगी आर मैं आगु प्लानिंग भी करी कॉकटेल रखबार लगी से लगी आगु ही मान को लगे दी तो इमाने इन आराम से रही पारे आ वीडियो एतकी ही थिला आपन जदि वीडियो भल लगवा तो लाइक से सब्सक्राइब करदेवे देखा नेक्स्ट वीडियो रे तब तक के लिए बाय बाय टाटा।